close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. हेलो गाइस, नमस्कार। कैसे हो आप? स्वागत है आपका फिर से आपके ही यूट्यूब चैनल में। सब्सक्राइब कर दीजिए अपने भी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन बटन को ऑन कर दीजिए, जिससे कि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। गाइस, आज का टॉपिक है कफ और कोल्ड। तो आज हम जानने वाले हैं कि कफ और कोल्ड क्यों होता है और इसके एक मुख्य कारण क्या होते हैं और हम इससे कैसे बचेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि कफ़ और कोल्ड यानी कि ज़ुकाम और खांसी क्यों होता है। कफ़ होता है खांसी, कोल्ड होता है ज़ुकाम। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य मैं आपको बताने वाला हूँ जो कॉमन हो सकते हैं कफ़ और कोल्ड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस, देखते रहिए पूरी वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। तो गाइज, कॉमन कॉज जो होता है कफ कोल्ड के लिए एलर्जिक या डस्ट वगैरह से होता है। कॉमन कोल्ड या खांसी जुकाम होने का सबसे बड़ा कारण जो होता है वो डस्ट होता है। डस्ट या एलर्जी, किसी को एलर्जी होती है उसकी वजह से भी जुकाम खांसी हो जाता है। जैसे किसी को धुएं से एलर्जी है, या किसी को धूल मिट्टी से एलर्जी है, या किसी को मिल्क से एलर्जी है, या किसी को किसी केमिकल से एलर्जी है। तो गाइज, इसकी वजह से भी कफ कोल्ड होने के चांसेस कई ज़्यादा होते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये पता लगाने में आसानी होती है कि किस चीज़ से हमें एलर्जी है या हमारे बच्चे को एलर्जी है, तो हम उस चीज़ को दूर अगर कर दें तो काफ़ी हद तक जुकाम खांसी बच्चे को नहीं होगा। दूसरी बात ये, कभी कभी क्या होता है कि हम थोड़ा बहुत जुकाम खांसी हो जाता है तो हम उस पर बच्चों पर ध्यान नहीं देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल ही गलत चीज़ है। अगर आप बच्चों को या आपको 2 महीने से 3 महीने से लगातार कफ कोल्ड हो रहा है या रिकरेंट हो रहा है, बार बार 2 महीने या 3 महीने बाद जुकाम खांसी हो रहा है, तो अब प्लीज़ किसी अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, क्योंकि ये कई तरह की बड़ी बीमारियों का एक छोटा सा उदाहरण होता है, एक कारण होता है। हो सकता है कि उस बच्चे को या आपको कोई बड़ी बीमारी हो रही हो, लेकिन आप कफ जुकाम खांसी के चक्कर में डॉक्टर को ना दिखाएं। तो आप डॉक्टर को दिखाइए, क्योंकि कई तरह की ऐसी बीमारियां होती हैं जिनकी वजह से जुकाम खांसी होता है। जैसे ट्यूबरकुलोसिस होता है, टीबी की बीमारी होती है, या फेफड़ों की और भी कई तरह की बीमारियां होती हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपके बच्चे को भी है या हो सकता है, लेकिन आगे के लिए आपको सावधान होने के लिए एक उदाहरण दे रहा हूँ कि आपको और अपने बच्चे को कैसे हमें सेफ रखना है, कैसे हम उसको बड़ी बीमारियों से बचा सकते हैं। और दोस्तों, मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि फेफड़ों की बीमारियां जो होती हैं वो एक्यूट स्टेट में अगर होती हैं तो बहुत ज़्यादा डेंजरस होती हैं, और अगर क्रॉनिक होती हैं तब भी बहुत ज़्यादा डेंजरस होती हैं। यानी कहने का मतलब ये होता है कि फेफड़ों से संबंधित बीमारियां डेंजरस ही होती हैं। इसलिए दोस्तों, जब भी कोई फेफड़ों की बीमारी हो, किसी को भी अस्थमा हो या लंग कोई डिसीज हो, या उसको जुकाम खांसी हो, या ट्यूबरकुलोसिस हो, या ब्रोंकाइटिस हो, या ब्रोंकियोलाइटिस वगैरह हो, तो आप प्लीज़ किसी अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। बच्चों में है तो पीडियाट्रिक डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए, और बड़ों में है तो एडल्ट डॉक्टर को, किसी एमडी को या अच्छे स्पेशलिस्ट डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा। आप ये जो देख रहे हैं, आपका माउथ से लेकर के और फेफड़ों तक एक नली गई हुई है, इसको ट्रैकिया बोलते हैं। गाइस, इस ट्रैकिया में भी कभी कभी स्वेलिंग हो जाती है, जिसकी वजह से भी बहुत परेशानियां आने लगती हैं। और कभी कभी ये जो फेफड़ों के अंदर छोटी छोटी नलियां डली हैं, इनमें भी स्वेलिंग आने लगती है। और ये जो छोटी छोटी ये जो एल्वोलाई है, इनमें भी स्वेलिंग आने लगती है। इनमें इनके अंदर जो बलगम होता है वो जमने लगता है, जिसकी वजह से भी बच्चों को काफ़ी सारी परेशानी होती है। सांस लेने में तकलीफ़ होती है, अनईजीनेस फीलिंग होती है, ईजी फीलिंग नहीं होती है। तो इस तरह की कई तरह की बीमारियां होती हैं। आप एलर्जी से दूर रहिए और बच्चों को दूर रखिए, और बच्चों को आराम मिलेगा, निश्चिंत रहिए। और समय समय पर अपने चिकित्सक से सलाह लेते रहें, अपने चिकित्सक से मिलते रहें, बच्चे को अपने को दिखाते रहें। तो
इस तरह की नई वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, बेल आइकन बटन को ऑन कर दीजिए, जिससे कि मैं जब भी कहीं नई वीडियो अपलोड करूं तो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो चलिए सब्सक्राइब नाउ, बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.